अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। 2 कफ सिरप, ऐसे कफ सिरप बताने जा रहा हूँ जो आपकी खांसी को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। एक कफ सिरप जो कि खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा कफ सिरप जो कि बलगमी खांसी को ख़त्म करने के लिए आपका रेशा जो छाती में जमा होता है उसे उखाड़ के फेंकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो 2 सिरप मैं आज आपको बताऊंगा, वो सिरप आप इस्तेमाल करके आप अपनी खांसी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट है और बहुत ही असरअंदाज होने वाले सिरप हैं और आपकी खांसी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देते हैं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं कसोम ई और कसोम सिंपल सिरप के बारे में। कसोम ई और कसोम सिंपल सिरप जिसका फार्मूला मैं आपको पहले बताता चलूँ। कसोम ई जो कसोम सिरप है सिंपल, उसमें मौजूद है डेक्सोमेथार्फिन, पेसिडोफेड्रिन और क्लोरोफिनरामीन इसमें मौजूद है। ये आपकी खुश्क खांसी को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और गले में खराश को भी ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये सिरप आप कितनी डोज में इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आप बच्चों के लिए जो है 6 से 12 साल की उम्र तक के बच्चों को आधा चम्मच से 1 चम्मच तक आप इस्तेमाल करवा सकते हैं और बड़ों के लिए 2 चम्मच दिन में 2 से 3 मरतबा आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी जो प्राइस है, वो मैं आपको बताता चलूँ। इसकी प्राइस है 175 रुपये, जो कि आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा और माल्टन डॉ कंपनी इसको बना रही है। तो ये खुश्क खांसी और ज़ुकाम के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। ये सिरप इस्तेमाल करके आप खांसी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। खुश्क खांसी जो कि तंग करती रहती है उससे आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इसको बेहतरीन तरीका इस्तेमाल करने का ये है कि 2-2 चम्मच आप पानी में डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कसोम ई सिरप के बारे में। कसोम ई सिरप में जो इंग्रेडिएंट है वो मैं आपको बताता चलूँ। कसोम ई में अमोनियम क्लोराइड है, डायाफिड्रामीन, हाइड्रोक्लोराइड है और अमीनोफाइलिन मौजूद है। ये बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको बलगमी खांसी है जो ख़त्म नहीं हो रही और जब भी खांसी आती है साथ में रेशा आ जाता है और छाती से आवाज़ आती है, जकड़ी हुई है छाती, या जब भी खांसी आती है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, उस बलगमी खांसी को बलगम को निकाल कर उखाड़ कर बाहर फेंकने के लिए, सांस की नाली को साफ करने के लिए ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। तो कसोम ई सिरप इस्तेमाल करके आप अपनी सांस की नाली को साफ कर सकते हैं। गले में जो बलगम जमी हुई है, जब भी खांसी आती है तो बलगम निकाल आती है, तो उस बलगम को उखाड़ कर रेशे को पतला करके बाहर फेंकने के लिए ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो इसकी प्राइस है 138 रुपये। ये भी आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसकी डोज की। तो कितनी उम्र के बच्चों को कितनी डोज देनी ये मैं आपको बताता चलूँ। बड़ों के लिए है 1 से 2 चाय की चम्मच हर 4 से 6 घंटे बाद। अब बात करते हैं बच्चों के लिए। बच्चों के लिए जो है 7 से 12 साल की उम्र के बच्चों के लिए आधा से चाय का चम्मच या 1 चम्मच 2 से 6 से 4 घंटे बाद देना है। उसके अलावा 2 से 6 साल की उम्र के बच्चों को चौथाई चम्मच देना है दिन में 2 से 3 मरतबा। या फिर आपने ये सिरप डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करना है। अपनी बलगमी खांसी और खुश्क खांसी के लिए ये सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है और इसको आप इस्तेमाल कर से अपनी पुरानी से पुरानी खांसी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो मालूमाती लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।